बहुत रेशा है और बहुत ज़्यादा डकारें आती हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम हकीम साहब। जी कौन और कहाँ से? मेरा नाम हारून है जी और मैं लंदन से बोल रहा हूँ। खान? जी हारून। हारून साहब लंदन से। आपकी उम्र कितनी है, वजन कितना है? सर मुझे एक्चुअली अपनी उम्र कितनी है, वजन कितना है? हारून भाई आपकी उम्र कितनी है, वजन कितना है? सर मुझे अपने लिए नहीं, मुझे अपनी नानों के लिए क्वेश्चन पता। अच्छा, अपनी नानी के लिए पूछना था। नानी की उम्र कितनी है, वजन कितना है? उनकी 82 इयर्स उनकी उम्र है। माशाल्लाह 82 और वजन कितना है? 72 माशाल्लाह। जी सवाल क्या है? जी उनको बहुत रेशा रहता है और साथ में वो बहुत ज्यादा विंड मारती है, उनको बहुत ज्यादा बर्ड्स आती है। बहुत ज्यादा रेशे की बात क्या कहा आपने? उनको बहुत ज्यादा बर्ड्स आते हैं, बहुत ज्यादा विंड मारती है वो, जैसे हम जैसे डकार नहीं होते हम बोलते हैं। अच्छा। मतलब वो बहुत मारती हैं। तो उनका सारा ट्रीटमेंट भी करवाया है, डॉक्टर के पास भी गए हैं, लेकिन कोई उनको फर्क नहीं पड़ रहा। तो आप प्लीज उस बारे में बता। अच्छा, नानी को ब्लड प्रेशर, शुगर? जी वो डायबिटिक्स है और उनको ब्लड प्रेशर नहीं है। अच्छा, इसके अलावा नानी की कोई ट्रीटमेंट, कोई गोलियां वगैरह कोई खाती हैं इसके अलावा? वो थायरोक्सिन की गोलियां खाती हैं। ठीक है, मैं जिक्र करता हूँ। ठीक है, बहुत। हारून भाई लंदन से थे, अपनी नानी के बारे में पूछ रहे थे। उनकी नानी की उम्र 82 है और 72 इनका वज़न है। बहुत रेशा है और बहुत ज़्यादा डकारें आती हैं। देखिए, रेशे की शिकायत है तो रेशे के लिए मैंने आपको बताया वो बेहतरीन नुस्खा मेरा है कलौंजी का तेल, अदरक का जूस। क्योंकि इनको शुगर है तो इनको आपने शहद नहीं इस्तेमाल करवाने, तो आपने कलौंजी का तेल और अदरक का जूस सुबह नहार मुँह भी इस्तेमाल करवाएं और रात को सोते वक्त भी। 1 चम्मच कलौंजी का तेल, 1 चम्मच अदरक का जूस। अदरक का जूस निकालने का तरीका मैंने बताया था। उसको कद्दूकश करें, कद्दूकश करने के बाद वो पेस्ट बनेगा, जो पेस्ट है वो पेस्ट को आप थोड़ा सा दबाएंगे, उसमें से अदरक का जूस निकल जाएगा। 1 चम्मच वो ले लें, 1 चम्मच कलौंजी का तेल ले लें, सुबह नहार मुँह भी ले लें और रात को सोते वक्त। इससे इंशाल्लाह इनको 2 फ़ायदे होंगे। एक तो इससे इंशाल्लाह इनकी डकारें भी ख़त्म हो जाएंगी और दूसरा इंशाल्लाह इससे इनको ख़ासतौर पर रेशे की शिकायत जो है वो भी ख़त्म हो जाएगी। इसके साथ साथ एक काम और करें कि हर खाने के तकरीबन 45 मिनट, ये 1 घंटे के बाद जो कावा मैं बताया करता हूँ उसको इस्तेमाल करवाएं। बहुत ज़बरदस्त है, इससे इनका वेट भी लूज़ होगा थोड़ा सा और हाजमा भी बेहतर हो जाएगा, डकारें भी ख़त्म हो जाएंगी। सौंफ 1 चम्मच, अदरक 1 चम्मच, सौंफ 1 चम्मच, ज़ीरा 1 चम्मच, अदरक जो है 3 इंच का 1 टुकड़ा और दालचीनी जो है वो 3 इंच का टुकड़ा ले लें, उसको छोटा छोटा कर लें, उसमें थोड़ी सी चुटकी भर उसमें ग्रीन टी डाल दें और इंशाअल्लाह अज़ीज़ फिर इससे जो है मज़ीद फ़ायदा हो जाएगा। और इससे इंशाअल्लाह इस कावे को जो है दिन में 2 दफ़ा इस्तेमाल करें हर खाने के 45 मिनट के बाद, इंशाअल्लाह फ़ायदा हो।